नमस्ते दोस्तों, आज हम फेविक्रिल मोल्डेड क्ले से एक प्यारा सा आइसक्रीम फ्रिज मैग्नेट बनाएंगे। सबसे पहले मैंने मोल्डेड क्ले के दोनों पैक खोले और उन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। फिर मैंने एक आइसक्रीम का डिज़ाइन बनाया, ऊपर एक चेरी और साथ में 2 ब्लूबेरी भी लगाई। इसके बाद मैंने इस पर प्राइमर लगाया क्योंकि अच्छी फिनिश के लिए यह बहुत ज़रूरी होता है। अब मैंने इसे फेविक्रिल पर्ल कलर से रंगा, जिससे इसका लुक और भी सुंदर हो गया। फिर पीछे की तरफ एक मैग्नेट चिपका दिया और आखिर में इसे सुरक्षित रखने के लिए वार्निश की एक कोटिंग भी कर दी। तो दोस्तों, हमारा आइसक्रीम फ्रिज मैग्नेट तैयार है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।